A very good morning to all of you watching. So continuing with chapter number 4. If any doubts are there, then you can ask from the homework parts. If any kind of doubts are there, you can ask. Otherwise, we will start with question number 5, exercise 4.5. Question number 5. If anyone will be having any doubt, then you can raise your arms, hands, and then you can ask. So question number 5, we are having find the matrix. We are to find the inverse of the matrix. For finding the inverse of the matrix, first of all, we have to check whether the given matrix is non-singular or not. But because if the matrix is singular, then inverse does not exist. I'm starting with example 5, question number 5. We are given a 2 by 2 order matrix, 2, 4, minus 2, and 3. Let us name this matrix as A. Now for finding out whether its inverse exists or not, first of all, we have to find its determinant. Okay, Kshitij, unmute yourself and tell me what will be the determinant of this. Kshitij, unmute yourself, bache. I have given you the option. Wait. Just a moment, beta. Yes, bache. Unmute yourself, Kshitij. I have given you the option, but your hand is raised. Unmute yourself. Okay, Gunjan. Unmute yourself and tell me what will be the determinant of this. Gunjan, unmute. No response. Sushant, unmute yourself, bete. It's very bad on your part that you people are not responding. For finding out the determinant, what you have to do, you are to multiply these two, A11 and A22, and subtract the product A21 and A12. So 3 2s are 6. This minus, ye aapka aana hi aana hai. Then 4 and into minus 2 is minus 8. This is 6 plus 8, that is 14. So your determinant A is 14. Now this is not equal to ye line aapne likhni hi likhni hai saath. Determinant A is equal to 14, which is not equal to 0. Therefore, A is a non-singular matrix. A is a non-singular matrix. Now, since the matrix is non-singular, so A inverse exists. First part, aapne jab bhi inverse nikalna hai, ye karna hai, you are to check the determinant. It should be not equal to 0. Iske baad humne adjoint nikalna hai. Adjoint, yesterday I have told how to calculate A11, A12, then A21 and A22. A11 means first row, first column. So delete first row, the elements of first row and first column. We are left with 3. So this 3. Now the column is even, so there is no change in the sign. Now first row, second column. This is your first row, this is your second column. So hamare paas jo element bacha, wo kaun sa bacha? 4. So aapne kya karna hai? Is 4 ko yahan pe likhe. Now sum of row and column odd, so sign will be changed. Then A21. A21 is this. So second row and first column have to delete.
this second row and first column you have to delete. Now we are left with this element minus 2. So yahan pe maine minus 2 likh diya. Again, the sum of row and column, both of these are odd, so sign will change. Then A22, second row and second column. This I'm deleting. Ye ho gaya. Maine ye ulta likh diya hai. This minus 2, it's okay. A22, yahan maine ye delete kiya, second row and second column. So I'm left with 2. Or sum of row and column. This is even. So here, no change in the sign. So hamare paas sare ye cofactors aa gaye. This is equal to 2. Ab ye changes humne karne hain. हमने यहाँ पे एडजॉइंट ऑफ ए लिखना है जो जिस एलिमेंट की पोजीशन है अकॉर्डिंगली एंड देन ट्रांसपोज. तो यहाँ 3 माइनस 4, हियर वी विल बी हैविंग 2 एंड दिस इज आल्सो 2. A11 की पोजीशन पे 3 आ गया, 1-2 पोजीशन पे माइनस 4, 2-1 पोजीशन पे 2, 2-2 पोजीशन पे 2. अब ये हमारे पास आ गया एडजॉइंट, इसका ट्रांसपोज ले लो गया. So this is equal to 3 minus 4, 2 and 2. Transpose lete hue, you know, ki rows are written in the form of columns. Yeah, columns can be written in the form of rows. Ab hume A inverse find out karna hai. A inverse jo hai, that is equal to A inverse nikalne ke liye aap kya karte ho? Adjoint of that matrix ko uske determinant se divide kar dete ho. So this is, yeah, 1 by uske reciprocal se multiply kar dete ho. So this is 1 upon A. Determinant into adjoint of A. अब यहाँ पे इनकी दोनों की values put कर दोगे. This is equal to 1/14 into adjoint is 3-4, 2 and 2. इसको आप आगे open करके लिखना चाहो तो you can. Otherwise you can leave your answer up to this point. See the question once again. It means अगर मैंने इसको name A दिया है तो ये A इनवर्स मुझे निकालना है. यू नो दिस सिंबल वेरी वेल. सो सबसे पहले आपको क्या करना है, डिटरमिनेंट कैलकुलेट करना है. इफ द डिटरमिनेंट इज नॉट इक्वल, इन अदर वर्ड्स वी कैन से इफ द मैट्रिक्स इज नॉन सिंगुलर देन ओनली द इनवर्स एक्सिस्ट. सो इनवर्स हमने चेक कर लिया, डिटरमिनेंट नॉट इक्वल टू जीरो आ रहा है, तो A इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है. आफ्टर दैट वी आर टू फाइंड आउट द कोफैक्टर्स. कोफैक्टर्स निकालने के लिए A11 रो का फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम आप डिलीट कर दोगे तो जो आपके पास एलिमेंट बचेगा वो आपका कोफैक्टर बनेगा इन 2x2 ऑर्डर मैट्रिक्स. तो यहाँ पे 3 फर्स्ट रो और इधर से फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम जब आपने डिलीट किया वी आर लेफ्ट विद 4. A21 और A22 आपने कैलकुलेट कर लिया. आफ्टर दैट एडजॉइंट ऑफ A जो है वो हमने निकालना है. तो जो हमारे ये कोफैक्टर्स हैं इनको एज इट इज इनकी पोजीशन पे लिख के देन हमने इनका ट्रांसपोज ले लेना है. ट्रांसपोज लेने के बाद वी गेट द एडजॉइंट. वंस वी हैव गॉट द एडजॉइंट एंड द डिटरमिनेंट, आफ्टर दैट वी आर टू कैलकुलेट द ए इनवर्स. ए इनवर्स इज इक्वल टू एडजॉइंट ऑफ ए डिवाइडेड बाय डिटरमिनेंट ए. तो डिटरमिनेंट हमारा 14 था, 14 से डिवाइड या 1/14 से मल्टीप्लाई किसको किया हमने, जो हमारा ये एडजॉइंट आया था. सो दिस वाज आवर क्वेश्चन नंबर 5. क्वेश्चन नंबर 6 इज एग्जैक्टली सिमिलर. That you will do yourself. अब मैं 3x3 order का यानी कि question number 7 I will discuss. If anyone is having any doubt in this, then you can ask. You can unmute yourself and you can. Which kind of doubt is there? Okay, fine. Then I'm moving on to question number 7. This is a 3x3 order matrix, and we are to again find out the inverse of the matrix. Yes, you can write down directly. जरूरी नहीं है कि पहले आप माइनस निकाल के देन साइन चेंज करके कोफैक्टर्स दिखाओ. इन क्वेश्चंस में हम डायरेक्टली भी निकाल लेते हैं. देन क्वेश्चन नंबर 7 में वी आर हैविंग इनवर्स ऑफ द मैट्रिक्स. तो जो मैट्रिक्स मुझे गिवन है अगेन मैंने उसको ए नेम दे दिया, दैट इज 1-2-3, 0-4. एंड 0-0-5. Now we have to find the inverse. So again, first of all, I have to check its determinant. It should be not equal to 0.
डिटर्मिनेंट निकालने के लिए आपको मैंने बताया हुआ है कि द रो और कॉलम विच इज कंटेन मैक्सिमम नंबर ऑफ जीरोस यू विल टेक दैट फॉर फाइंडिंग आउट द डिटर्मिनेंट। तो मैं अब क्या कर रही हूँ, इसको कॉलम वन से एक्सपेंड कर लूंगी। सो फ्रॉम फॉर कॉलम वन फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट पोजिशन पॉजिटिव होती है आपकी, तो वन इन अब फर्स्ट कॉलम हम छोड़ देंगे, तो बाकी के एलिमेंट्स का डिटर्मिनेंट जो है मुझे यहाँ पे लिखना है। 5 2s are 10 minus 0 that is 10। अगले एलिमेंट्स दोनों मेरे जीरो बनेंगे, नो नीड टू शो द कैश एंड दिस इज इक्वल टू 10 plus 0 plus 0 इज अगेन 10। सो डिटर्मिनेंट ए इज नॉट इक्वल टू जीरो, डिटर्मिनेंट ए इज नॉट इक्वल टू जीरो, सो यू हैव टू राइट डाउन देयरफॉर ए इज नॉन सिंगुलर And A inverse exists. ये step आपने पहले करना ही करना है whenever आपको inverse निकालना आता है। उसके बाद अगर ये not equal to zero है then we will go for the further steps. Otherwise आप लिख दोगे inverse does not exist. Mostly वैसे आपका exist करता है। अब हमने क्या करना है, इसके cofactors find out करने हैं। cofactors अब मैं डायरेक्ट लिखूंगी यहाँ पे A11 10 आएगा हमारे पास। A12 पहले मैं पोजीशन लिखते हूँ, देन आई विल राइट डाउन द कोफैक्टर्स। A21, A22, A23, देन A31, A32 एंड A33। A11 हमारे पास 10 आ गया, देन A12 विल बी 0, A13 विल बी अगेन 0, A21 will be minus 10, then A22, this will be 5. You know how to calculate these. You will calculate these yourself. A23 again 0, A31 will be 2, A32 will be minus 4. After changing all the signs, I am writing down these, and A33 will be 2. So, ye hamare paas aa gaye. Ab humne kya karna hai? Adjoint nikalna hai. Adjoint of A. So I am writing these in the way at whatever their positions are, and then I will take the transpose. So this is equal to 10, 0, 0. First row ko maine first column likh diya, then minus 10, 5, 0, and then 2, minus 4, and 2. Now I am having the determinant. And I'm having the adjoint, I can find out the inverse. So A inverse is equal to 1 upon determinant A into adjoint of A. This is equal to 1 by 10, determinant A ki value hamare paas 10 hai, into adjoint, that is 10 minus 10, 2, 0, 5, minus 4, 0, 0, 2. यही रीजन है कि मैंने आपको कहा था कल भी कि अगर आपको कोफैक्टर्स निकालने आ गए हैं, कोफैक्टर्स वाला कंसेप्ट क्लियर है, तो यू कैन इजीली फाइंड आउट। ये कोफैक्टर्स आप निकाल लोगे तो एडजॉइंट आपको मुश्किल नहीं लगेगा, बिकॉज यू नो हाउ टू फाइंड आउट द डिटर्मिनेंट एंड यू नो हाउ टू फाइंड आउट द एडजॉइंट। तो ए इनवर्स में आपने क्या करना है, एडजॉइंट को सिंपली डिवाइड कर देना है डिटर्मिनेंट से। वन मोर क्वेश्चन ऑफ दिस काइंड अगेन वी विल टेक, दैट इज योर क्वेश्चन नंबर 10। Question number 8 and 9 you will do yourself. Question number 10 I am explaining. Question 8 or 9 bhi same hai. 3 by 3 order matrix ke hi aapko inverses jo hai wo calculate karne hai. Ab question number 10 hum karenge. Find inverse of the matrix. Same way mein karna hai humne. Inverse nikalna hai. So again, first of all, we will find out the determinant. Determinant should be not equal to zero, and then find factors, and then you will put the values in the formula. So then 0, 2, -3, and 3, -2, 4. So first of all, we will find out the determinant. सो एक्सपैंड कर लेंगे हम इसको, रो कॉलम वन से एक्सपैंड कर लो, या फिर इसको आप
रो टू से भी एक्सपैंड कर सकते हो, वट एवर इज कन्वीनियंट. मैं कॉलम वन से एक्सपैंड कर रही हूँ उसको. वन की फर्स्ट कॉलम फर्स्ट रो आपने छोड़ दी, दिस इज 4 2 8 माइनस 6 हो जाएगा, देन 0 प्लस माइनस, वैसे माइनस के साइन के साथ है, प्लस भी लिख दोगे, देयर इज नो डिफरेंस इन दैट. देन 3 इंटू, अब 3 आपका थर्ड रो फर्स्ट कॉलम है, तो थर्ड रो फर्स्ट कॉलम आप छोड़ दोगे, सो दिस विल बी 3 माइनस 4 प्लस 0 प्लस 3 इंटू माइनस 1, सो दिस इज 2 माइनस 3, दैट इज माइनस 1 नॉट इक्वल टू 0. आपका जो डिटर्मिनेंट है वो माइनस 1 आ गया, नॉट इक्वल टू 0 है, सो अगेन विल राइट डाउन, देयरफॉर सिंस डिटर्मिनेंट इज एक्स ए इज नॉट नॉन सिंगुलर एंड देयरफॉर ए इनवर्स एक्सिस. ये लाइन बच्चे आपने लिखनी ही लिखनी है, चाहे उन्होंने कहा है चाहे नहीं कहा, यू हैव टू राइट इट डाउन. आफ्टर दैट अगेन वी विल फाइंड आउट द कोफैक्टर्स, a11 a12 a13 देन a21 a22 a23 31 a32 एंड a33. अब a11 हम कैलकुलेट करेंगे, अगेन आई एम राइटिंग, एक दो मैं बता देती हूँ बाकी आप डायरेक्टली. अब यहाँ पे देखो जो हमारा a11 आ रहा है, यानी कि तो हमारे पास 4 2 8 माइनस 2 इंटू माइनस 3 प्लस 6, माइनस करना ही करना है, तो 8 माइनस 6 दैट इज 2. नंबर सम ऑफ रो एंड कॉलम पॉजिटिव, नो चेंज इन साइन. 1 2 यानी कि फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम, फर्स्ट रो एंड सेकंड कॉलम मैंने ये छोड़ दिए, तो 4 × 0 इज 0, 3 × -3 इज -9, और इसको हम 0 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वी विल गेट +9. एंड सम ऑफ रो एंड कॉलम दैट इज ऑड, ऑड है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा. इसी तरीके से आप a13 निकालोगे, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को छोड़ दो, 0 × -2 इज 0, देन 3 2 6 और उसको 0 में से सब्ट्रैक्ट करना है, तो दिस विल बी -6, तो ये आपका आ जाएगा -6. अगेन सम ऑफ रो एंड कॉलम जो है आपका इवन है, तो दिस देयर इज नो चेंज इन साइन. सेम वे में आप a21 निकालोगे, दैट विल बी 0, a22 दैट विल बी -2, देन a23 विल बी -1, साइन चेंज करके ही ऑलरेडी मैं लिख रही हूँ. a31 विल अगेन बी -1, a32 विल बी 3 आफ्टर चेंजिंग द साइन, एंड a33 इज 2. तो मैंने ये सभी को फैक्टर्स निकाल लिए हैं. जो कोई स्पेसिफिक रो या कॉलम है उसको आप इग्नोर कर दो, और बाकी जो आपका 2x2 ऑर्डर मैट्रिक्स बचता है उसका आप डिटर्मिनेंट लिख लो, वो वैल्यू यहाँ लिख दोगे. इन केस अगर आपका सम ऑफ रो एंड कॉलम ऑड बनता है तो फर्दर साइन चेंज करो, अगर इवन बनता है तो देयर इज नो चेंज इन साइन. अब हमने क्या लेना है, एडजॉइंट. सो a11 a12 a13 0 -2 -1, दिस इज a31 a32 a33 और इनका ट्रांसपोज. अब इसकी पोजीशंस चेंज कर देंगे, रोज को एज कॉलम लिख लेंगे, सो दिस विल बी -6 -9 -6 देन 0 -2 -1 -1 3 एंड 2. रोज को हमने एज कॉलम्स लिख लिया. And now what we are to do, we are to find the A inverse. So use the formula, put the values in the formula and you will get your answer. Determinant, this is -1. So here I am having 2, 0, -1, -9, -2, 3, -6, -1, 2. अब यहाँ पे बाहर आपका जो माइनस का साइन है इसको आप अंदर भी लेके जा सकते हो, तो सिंपलीफाई करके हम इसको लिख देंगे, दिस विल बी -2 1 देन 9
2 minus 3, 6, 1 minus 2. So this is your A inverse. That is your answer. So I hope this one is clear to you. After this, we are going to discuss question number 11. We are to find the inverse of matrix A, and then we are to prove that पहले आपने इसका इनवर्स निकालना है और फिर शो करना है कि जो ए स्क्वायर है दैट इज इक्वल टू आई. सो ए स्क्वायर इक्वल टू आई का मतलब क्या है कि जो आपका ए इनवर्स आएगा दैट विल बी इक्वल टू ए. क्योंकि हमें पता है कि जब हम दो मैट्रिसेस का प्रोडक्ट लेते हैं देन अगर एक मैट्रिक्स दूसरे का इनवर्स होती है तो वी गेट द आइडेंटिटी मैट्रिक्स. हमने ये किया हुआ है ए बी इज इक्वल टू बी ए इज इक्वल टू आई. आइडेंटिटी मैट्रिक्स जब प्रोडक्ट आता है तो यहाँ पे हम क्या कहते थे ए इज इनवर्स ऑफ बी. सेम वे में कहते थे बी इज इनवर्स ऑफ ए. कि एक मैट्रिक्स को जब आप उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करते हो तो यू गेट एन आइडेंटिटी मैट्रिक्स. तो यहाँ पे बी जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा होता था ए इनवर्स को. यू हैव डन दिस इन एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन आल्सो. सो द सेम थिंग वी आर टू शो कि हमें पहले मैट्रिक्स ए का इनवर्स निकालना है एंड देन वी आर टू प्रूव दैट ए स्क्वायर इज इक्वल टू आई. एक मैट्रिक्स का स्क्वायर इक्वल टू आइडेंटिटी मैट्रिक्स कब होगा जब वो मैट्रिक्स का इनवर्स इक्वल टू मैट्रिक्स इटसेल्फ होगा. सो वी आर टू शो दिस सेम इन क्वेश्चन नंबर 11. क्वेश्चन नंबर 11 में हमें गिवन है फाइंड द इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स ए. तो मैट्रिक्स ए का पहले हम इनवर्स निकाल लेंगे सेम वे जो हम अभी करते आए हैं. दिस इज 1 0 0 0 cos अल्फा sin अल्फा. Then again 0 sin alpha minus cos alpha. First of all, we are to find its determinant. We will check whether the determinant is not equal to 0 or equal to 0. Agar not equal to 0 hai, yani ki this is a non-singular matrix, then only the inverse will exist. So determinant A. I'm finding it, chahe aap row se nikal lo, column se nikal lo, that's one and the same thing. So 1 into फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को डिलीट कर दोगे. दिस इज कॉस अल्फा इंटू माइनस कॉस अल्फा दैट इज माइनस कॉस स्क्वायर अल्फा. एंड देन साइन अल्फा इंटू साइन अल्फा इज साइन स्क्वायर अल्फा. और इसको यहाँ से सब्ट्रैक्ट करना ही करना है. सो दिस इज माइनस में यहाँ से कॉमन ले लूंगी कॉस स्क्वायर अल्फा प्लस साइन स्क्वायर अल्फा. एंड यू नो दिस आइडेंटिटी दैट दिस इज इक्वल टू minus 1. So this is not equal to 0. Therefore, A is non-singular matrix. Now, since it is a non-singular matrix, therefore, A inverse exists. Ab second step mein, I have to find out its cofactors. Ab main cofactors bhi iske jo hai, wo direct adjoint keeping. You know how to find out the factors. वाला आ जाएगा हमारा दिस विल बी माइनस वन नेक्स्ट विल बी जीरो अगेन जीरो दिस विल बी जीरो दिस विल बी जीरो नेक्स्ट विल बी कॉस अल्फा नेक्स्ट साइन अल्फा दिस विल बी साइन अल्फा दिस विल बी माइनस कॉस. अब इसका आप ट्रांसपोज ले लोगे. सो ट्रांसपोज लेने पे दिस विल बी माइनस वन जीरो जीरो and then this is again 0 0 cos alpha sin alpha this is sin alpha minus cos alpha. Yahan pe negative sign this one is for minus 1 0 0 0 minus cos alpha. Here also, ये आपका negative है, ये आपका negative है, ये negative है, this one is positive. अब हमने क्या करना है यहाँ पे? We are to find the A inverse. A inverse के लिए again one by determinant A into adjoint of A.
अब डिटरमिनेंट ए हमारा माइनस वन है, दिस इज माइनस वन जीरो जीरो, दिस इज जीरो माइनस कॉस अल्फा माइनस साइन अल्फा, दिस इज जीरो माइनस साइन अल्फा इंटू कॉस अल्फा। अब ये माइनस साइन से अंदर आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो दिस इज इक्वल टू वन जीरो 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 कॉस अल्फा साइन अल्फा, दिस इज जीरो साइन अल्फा माइनस कॉस। अब इसको कंपेयर करो, देखो वन जीरो जीरो वन जीरो जीरो, जीरो कॉस अल्फा साइन अल्फा, जीरो कॉस अल्फा साइन अल्फा, जीरो साइन अल्फा माइनस कॉस अल्फा। तो ये जो मैट्रिक्स है आपकी, दिस इज इक्वल टू ए। तो ए इनवर्स हमारा किसके इक्वल आ गया, ए के। तो इसका मतलब क्या हुआ, ए इंटू ए इनवर्स, ये मुझे पता है दिस इज इक्वल टू आई। तो ए इनवर्स को हम रिप्लेस कर देंगे ए से, using one, so we will get a square is equal to i. यही चीज हमें प्रूव करनी है। So this is your result proof. पहले हमने inverse of a निकाल लिया, after that we were to prove that a square is equal to identity matrix. ये हमें प्रूव करना था, किया, हमें पता है कि a into a inverse identity matrix के इक्वल होता है। a inverse की यहाँ से हमने वैल्यू पुट कर दी, तो a into a is equal to i, a into a is a square is equal to i, and this only we were to prove. Same way में question number 12 you will do yourself, उसमें आपको verify करना है that ab का inverse is equal to b inverse into a inverse. तो आप इसमें क्या करोगे, क्वेश्चन नंबर 12 में फर्स्ट ऑफ ऑल लेफ्ट हैंड साइड आप सिंप्लीफाई करोगे, पहले आप प्रोडक्ट लोगे ए बी, एंड देन आप उसका क्या करोगे, डिटरमिनेंट फाइंड, डिटरमिनेंट आ जाएगा, देन ए बी मैट्रिक्स के ही आपको फैक्टर्स फाइंड आउट करोगे। सेम वे में जैसे आप सिंगल मैट्रिक्स के लिए लेते हो, आप जो इसका प्रोडक्ट का रिजल्ट है मैट्रिक्स, फॉर दैट यू विल प्रोसीड। और राइट हैंड साइड पे आप पहले बी इनवर्स निकालोगे, फिर ए इनवर्स निकालोगे, एंड देन बाद में आप उनको मल्टीप्लाई करोगे। लेफ्ट हैंड साइड के लिए पहले ए बी को मल्टीप्लाई करोगे, जो रिजल्ट मैट्रिक्स रिजल्टेंट मैट्रिक्स आएगा, देन यू आर टू फाइंड द इनवर्स ऑफ दैट मैट्रिक्स जो रिजल्टेंट होगा प्रोडक्ट का। और राइट हैंड साइड के लिए पहले आप ए और बी दोनों के इनवर्सेस निकाल लोगे, एंड देन यू विल फाइंड आउट बी इनवर्स ए इनवर्स, एंड बोथ द रिजल्ट्स विल बी सेम। तो दिस क्वेश्चन नंबर 12 इज अगेन योर होमवर्क पार्ट। नाउ मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 अब थोड़ा ध्यान से करना, यहाँ पे हमें गिवन है इफ ए इज इक्वल टू मैट्रिक्स 3 1 माइनस 1 2, तो शो करना है हमें दैट ए स्क्वायर माइनस 5a प्लस 7i इज इक्वल टू नल मैट्रिक्स, एंड हेंस फाइंड ए इनवर्स। जहां पे हेंस फाइंड ए इनवर्स आ गया, हेंस वर्ड का मतलब क्या है, जो आपके इससे पहले एक्सप्रेशन गिवन है ए स्क्वायर माइनस 5a प्लस 7i, उसको यूज करके आपने ए इनवर्स निकालना है। मोस्टली बच्चे यहीं पे गलती करते हैं, वो क्या करते हैं कि ए स्क्वायर माइनस 5a प्लस 7i को इक्वल टू नल मैट्रिक्स शो कर देते हैं, एंड आफ्टर दैट क्या करते हैं, ए इनवर्स फिर इसी मेथड से निकालना शुरू कर देते हैं। आपने ये वाला मेथड यूज नहीं करना है जब आपको हेंस फाइंड ए इनवर्स गिवन है। उसके लिए हम पोस्ट मल्टीप्लाई या प्री मल्टीप्लाई वाला मेथड यूज करते हैं, जो मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगी। पहले वाला जो कंसेप्ट है वो सेम है, ए स्क्वायर माइनस 5a प्लस 7i, जैसा हमने चैप्टर नंबर 3 में किया था। जो फर्स्ट पार्ट है इसका, सेम वे में आपने यहाँ पे प्रूव करना है। और फिर जो ये रिजल्ट है ए स्क्वायर माइनस 5a प्लस 7i, इसी को यूज करके आपने ए इनवर्स फाइंड आउट करना है। So first of all, we will find out a square minus 5a plus 7i. This is your question number 13. हमें a given है 3 minus 1, 1, 2. So सबसे पहले क्या करोगे, आप a square निकाल लोगे, क्योंकि मुझे value किसकी find out करनी है, a square minus 5a plus 7i. Now, a square हमने निकालना है, तो a into a लिख लेंगे, 3 minus 1, 1, 2,
दिस इज 3 माइनस 1 1 2 इनको मल्टीप्लाई करोगे आप 2 बाय 2 ऑर्डर 2 बाय 2 ऑर्डर तो जो मेरी रिजल्टेंट मैट्रिक्स आएगी दैट विल अगेन बी अ मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 2 बाय 2 नाउ 3 इनटू 3 1 इनटू माइनस 1 तो 3 3s आर 9 माइनस 1 तो फर्स्ट एलिमेंट आ गया मेरा 8 अब नेक्स्ट एलिमेंट मुझे चेक करना है नेक्स्ट एलिमेंट के लिए देखो फर्स्ट क्योंकि ये ए 1 2 पोजीशन है तो फर्स्ट रो एंड सेकंड कॉलम तो 3 इनटू 1 3 1s आर 3 देन सेकंड रो फर्स्ट कॉलम तो ये सेकंड रो फर्स्ट कॉलम माइनस 1 इनटू 3 माइनस 3 माइनस 2 दैट इज माइनस 5 एंड देन सेकंड रो सेकंड कॉलम माइनस 1 इनटू 1 माइनस 1 2 2s आर 4 तो दैट इज 3 तो मेरा ये जो मैट्रिक्स आ गया ये क्या आ गया 8 5 माइनस 5 3 प्रोडक्ट हमने सिंपली यहाँ पे लिया है अब हमने क्या करना है इसकी लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलना सो लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे ए स्क्वायर माइनस 5 ए प्लस 7 आई अब ए स्क्वायर मैंने ये निकाल लिया 8 माइनस 5 5 एंड 3 माइनस 5 टाइम्स ए दैट इज 3 माइनस 1 1 2 प्लस 7 टाइम्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑफ सेम ऑर्डर 2 by 2 लेफ्ट हैंड साइड हम लेके चल रहे हैं अब यहाँ पे ध्यान रखना कि जब आप इनको सिंप्लीफाई करते हो पहले तो इस 5 को आप अंदर लीजिए आपका टेस्ट में भी एक इस तरह से क्वेश्चन था तो उसमें थी गलती कई बच्चों की नेगेटिव साइन का बेटे आपने बहुत ध्यान अब इसको सिंप्लीफाई कर लो देखो कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स के साथ आप डील करोगे तो यहाँ पे जब हम कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स की बात करेंगे यहाँ ध्यान दो दिस इज 8 माइनस 15 माइनस 7 प्लस 7 0 तो फर्स्ट एलिमेंट मेरा बन गया 0 नेक्स्ट एलिमेंट देखो 5 माइनस 5 0 प्लस 0 इज 0 अगर ऐसे कंफ्यूजन होती है तो यू कैन डू वन मोर थिंग ये वाला नेगेटिव आप अंदर ले जाओ यहाँ पे पॉजिटिव साइन कर दो तो फिर सीधा आपको सिर्फ सिंबल्स देखने हैं बाहर वाले उसको साइन को चेक नहीं करना व्हाटएवर सीम्स कन्वीनियंट टू यू यूज कैन यूज दैट मेथड अब यहाँ पे माइनस 5 है यहाँ माइनस इनटू माइनस प्लस 5 है माइनस 5 प्लस 5 इज 0 प्लस 0 इज अगेन 0 3 माइनस 10 माइनस 7 प्लस 7 इज 0 सो दिस इज अ नल मैट्रिक्स सो दिस इज इक्वल टू आरएचएस अब इसके बाद मुझे क्या प्रूव करना है हेंस फाइंड ए इनवर्स तो ए इनवर्स फाइंड आउट करना है यूजिंग दिस अब मुझे ये पता है दिस इज इक्वल टू नल मैट्रिक्स मैं क्या करूंगी इसको प्री मल्टीप्लाई कर लूंगी बाय ए इनवर्स से हम इसको प्री मल्टीप्लाई कर तो यहां से जब मैं इसको प्री मल्टीप्लाई करूंगी तो मेरे पास आ जाएगा ए इनवर्स इनटू ए स्क्वायर माइनस यहाँ पे 5 टाइम्स ए इनवर्स इनटू ए प्लस 7 टाइम्स ए इनवर्स इनटू आई ए स्क्वायर से पहले ए इनवर्स माइनस 5 एज इट इज ए से पहले ए इनवर्स प्लस 7 एज इट इज आई से पहले ए इनवर्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स से पहले ए इनवर्स अब आप इनको रीराइट कर लोगे ए स्क्वायर को मैं ए इंटू ए लिख सकती हूँ ये मैंने ए स्क्वायर को ए इंटू ए लिखा और एक ए को मैंने ए इनवर्स के साथ ले लिया अब नेक्स्ट ए इनवर्स इंटू ए एक मैट्रिक्स और उसका इनवर्स इज ऑलवेज इक्वल टू आइडेंटिटी मैट्रिक्स देन प्लस 7 टाइम्स एक मैट्रिक्स इंटू आइडेंटिटी मैट्रिक्स इज इक्वल टू दैट मैट्रिक्स तो यहाँ पे आप बेशक मेंशन भी कर दो A into A inverse is I and A inverse into I is A inverse. अब इसको सिंप्लीफाई करोगे फर्दर यहां से क्या आ जाएगा A inverse into A is again identity matrix into ये वाला A as it is ये मैंने identity matrix से replace कर दिया this is minus 5I plus 7A inverse and this is equal to 0 अब यहां से मुझे ए इनवर्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो इसको मैं इधर रखूंगी बाकी इन दोनों को मैं राइट हैंड साइड पे ले जाऊंगी सो दिस इज 7 ए इनवर्स इज इक्वल टू 5 आई
माइनस ए आई को आई कैन राइट डाउन ए ऑल्सो. तो ये ए इनवर्स, यहां से मुझे ये सेवन भी इधर ले जाऊंगी मैं. सो दिस विल बी वन बाय सेवन इंटू फाइव टाइम्स आई माइनस ए. अब आई की वैल्यू पुट करेंगे और ए की वैल्यू पुट करेंगे and then we will get our answer. So this question you are to complete yourself. As the bell is about to go, so